craving butter chicken. Let's make it creamy, spicy और full on tasty. बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल घर पे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है आधा किलो बोनलेस चिकन। अब इसमें डालेंगे थोड़ा नमक, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी। सबको अच्छी तरह मिक्स करके 20 से 25 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। नेक्स्ट स्टेप में एक पैन में थोड़ा तेल गरम करेंगे। जैसे ही तेल गरम हो जाए, मैरिनेटेड चिकन को डाल के शैलो फ्राई करेंगे जब तक वो अच्छी तरह से कुक और लाइट गोल्डन हो जाए। फिर हम उसी कढ़ाई में थोड़ा बटर डालेंगे और उसमें साबुत मसाले जैसे इलायची, लौंग और दालचीनी डालकर हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें एक बड़ी प्याज, दस से 12 काजू, तीन मीडियम साइज टोमेटो, एक स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, एक स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर, आधा स्पून हल्दी, आधा स्पून गरम मसाला, आधा स्पून नमक, आधा स्पून शहद डाल देंगे और प्याज टमाटो सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। फिर जब ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा तो हम इसे ब्लेंडर में डालकर अच्छी तरह से फाइन स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। ये मिक्सचर जब ब्लेंड हो जाए तो इसे स्ट्रेनर से इस तरह छान लेंगे ताकि हमें एकदम स्मूथ, थिक और क्रीमी ग्रेवी मिले। अब कढ़ाई में आधा स्पून बटर गरम करेंगे। उसमें ब्लेंडेड मसाला डालकर उसे अच्छे से पकाएंगे। फिर इसमें फ्राइड किया हुआ चिकन डालें। साथ ही 1 टेबलस्पून फ्रेश क्रीम, क्रश्ड कसूरी मेथी और ऊपर से थोड़ा सा चॉप्ड हरा धनिया डालकर सबको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। लिड लगाकर कुछ देर तक पकने दें ताकि सब फ्लेवर्स अच्छे से ब्लेंड हो जाएं। ये थी मेरी सिंपल सी बटर चिकन रेसिपी। इजी भी है और सुपर टेस्टी भी। घर पर ट्राई करके ज़रूर बताना कैसे लगी। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। टिल देन अपना ख्याल रखें। बाय।